तो हेलो गाइज, आज हम लोग इस 4x4 कार साइज ऑफ रोड ट्रैक को पूरा करने वाले हैं। देख सकते हैं सबसे पहले एक रॉड है और उसके बाद एक एल्युमिनियम पलेन को हमने तिरछा करके रखा हुआ है। अगले वीडियो में हम इस ट्रैक्टर से इस ट्रैक को पूरा करने वाले हैं। देख सकते हैं कितनी आसानी से पूरी चढ़ान को चढ़ चुका है। अब इसको हम थोड़ा सीधा कर देते हैं क्योंकि वो रॉड तिरछी रखी हुई है। अब ये सीधा हो चुका है, इसको चलाते हैं। इसको हमने ऑन कर दिया है। अब देख सकते हैं कितनी आसानी से इसने इतने बड़े चैनल को प्लीज़ गाइस हमें सपोर्ट करें। हमारी वीडियो पर एक ही लाइक आ रहा है, उससे मैक्सिमम एक